देखो मेरे दोस्त, इस बुक में ये लिखा हुआ है टमाटर कैसे पेड़ से तोड़ते हैं। चलो हम ट्राई करके देखते हैं। आज मैं बाजार में जाके ढेर सारा पैसा कमाएंगे मेरे दोस्त। चलो टमाटर लेके बाजार में जाते हैं। चलो बाजार चलते हैं। भाई साहब हमें बचा लो, भाई छोड़ दे, भाई छोड़ दे प्लीज, भाई छोड़ दे, भाई भाई छोड़ दे प्लीज। भाई तू रोना मत, अगली बार उसको जरूर सबक सिखाएंगे, पक्का सबक सिखाएंगे जरूर भाई।